अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं एमएस बर्ड्स पॉइंट और मैं हूं माहिर मोहम्मद शहबाज। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम आपके लिए लाए हैं बड़ी ईद की बड़ी शानदार ऑफ़र, जिसमें बजीज़ रेड आइज़, बजीज़ ब्लैक आइज़, बजीज़ होगोरोमो, बजीज़ हेलीकॉप्टर, बजीज़ फ्लावर, तो ये सब आपको मिलने वाले हैं 50% डिस्काउंट के साथ। दोस्तों उसके लिए वीडियो आपने पूरी देखनी है और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नेक्स्ट न्यू आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। दोस्तों आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है ताकि आगे भी आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ बना सकें। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं टॉपिक की जानिब और एक एक परिंदे की आपको प्राइस बताते हैं 50% डिस्काउंट के साथ। दोस्तों उसके लिए वीडियो आपने पूरी देखनी है ताकि तमाम परिंदों की प्राइस का आपको अंदाज़ा हो जाए। उसके बाद अगर आपने कोई परिंदा लेना है तो आपको डील करने में कोई परेशानी ना हो। उसके अलावा दोस्तों याद रहे, क्योंकि ये ईद ऑफ़र है इसलिए ये ऑफ़र ईद के तीसरे दिन तक रहेगी। ईद के तीसरे दिन के बाद अगर कोई भाई परचेज़ करते हैं तो उसके लिए अलग रेट होंगे जो मार्केट में चल रहे होंगे। दोस्तों मैं अपना सेल नंबर और लोकेशन आपको बताऊंगा, वही भाई मुझसे रब्ता करें जो मौके पर पहुंच सकता है, क्योंकि कैश एंड डिलीवरी एंड कार्गो वाला काम मैं बिल्कुल नहीं करता, क्योंकि मेरे साथ 2 दफ़ा स्कैम हो चुका है, इसलिए मैं आगे रिस्क नहीं लेना चाहता। तो जो भाई मौके पर पहुंच सकते हैं वही भाई मुझसे रब्ता करें। मैं अपना सेल नंबर और लोकेशन आपको दूँगा, उसके लिए वीडियो आपने पूरी देखनी है। सबसे पहले दोस्तों बजीज़ ब्लैक आइज़ 150 रुपये का एक पीस, 300 रुपये का एक ब्रीडर पेयर। जिस भाई को ये रेट समझ आता है वही मुझसे रब्ता करें। मैं अपना सेल नंबर और लोकेशन आपको बताऊंगा, लेकिन दोस्तों शर्त ये है कि ये 50 पेयर हैं। 50 पेयर आपको एक साथ लेने होंगे, तभी आपको रेट लगेगा 300 रुपये का एक पेयर। अगर कोई भाई कम लेते हैं तो उसको अलग रेट लगेंगे जो मार्केट में चल रहे होंगे। उसके अलावा अगर किसी भाई को बजीज़ ब्लैक आइज़ का पट्ठा चाहिए तो वो भी मिल जाएगा 100 रुपये का एक पीस। कम से कम 150 पीस हैं, 150 पीस आपको एक साथ लेने होंगे, तभी आपको रेट लगेगा 100 रुपये का एक पीस। अगर आप कम लेते हैं तो आपको अलग रेट लगेंगे जो मार्केट में चल रहे होंगे। दोस्तों ये ईद ऑफ़र है इसलिए ये ऑफ़र ईद के तीसरे दिन तक रहेगी। ईद के तीसरे दिन के बाद अगर कोई भाई परचेज़ करता है तो उसको अलग रेट लगेंगे जो मार्केट में चल रहे होंगे। उसके अलावा दोस्तों जो रेट वीडियो में बताए जा रहे हैं ये फाइनल रेट है, इसमें मज़ीद तोड़ फोड़ नहीं होगी। उसके बाद है दोस्तों बजीज़ रेड आइज़ 300 रुपये का एक पीस, 600 रुपये का एक ब्रीडर पेयर। जिस भाई को ये रेट समझ आता है 300 रुपये का एक पीस, 600 रुपये का एक ब्रीडर पेयर बजीज़ रेड आइज़, वही मुझसे रब्ता करें। मैं अपना सेल नंबर और लोकेशन आपको बताऊँगा, उसके लिए वीडियो आपने पूरी देखनी है ताकि तमाम परिंदों की प्राइस का आपको अंदाज़ा हो जाए। उसके बाद अगर आपने कोई परिंदा लेना है तो आपको डील करने में कोई परेशानी ना हो। दोस्तों जो रेट वीडियो में बताए जा रहे हैं ये फाइनल रेट है, इसमें मज़ीद तोड़ फोड़ नहीं होगी। उसके अलावा दोस्तों याद रहे ये ईद ऑफ़र है इसलिए ये ऑफ़र ईद के तीसरे दिन तक रहेगी। ईद के तीसरे दिन के बाद अगर कोई भाई परचेज़ करता है तो उसके लिए अलग रेट होंगे जो मार्केट में चल रहे होंगे। उसके बाद दोस्तों अगर किसी दोस्त को बजीज़ रेड आइज़ के पट्ठे चाहिए तो वो भी मिल जाएंगे। एज होगी 3 माह, 4 माह और 5 माह। नेल टेल फ्लाइंग सब ओके, माशाल्लाह से हेल्दी एक्टिव पीस हैं, बाकी आप मौके पर चेक कर लेंगे। 200 रुपये का एक पीस, 400 रुपये का पेयर बजीज़ रेड आइज़ के पट्ठे, 200 रुपये का एक पीस, 400 रुपये का पेयर। जिस भाई को ये रेट समझ आते हैं वही मुझसे रब्ता करें। मैं अपना सेल नंबर और लोकेशन आपको बताऊंगा, उसके लिए वीडियो आपने पूरी देखनी है ताकि तमाम परिंदों की प्राइस का आपको अंदाज़ा हो जाए। उसके बाद है दोस्तों बजीज़ होगोरोमो हेलीकॉप्टर फ्लावर के अंदर ये 2 फ्लावर, 3 फ्लावर, 4 और 5 फ्लावर तक मेरे पास मौजूद हैं। इसकी प्राइस है 1000 रुपये का एक पीस, 2000 रुपये का एक ब्रीडर पेयर। जिस भाई को ये रेट समझ आता है 1000 रुपये का एक पीस, 2000 रुपये का एक पेयर, वही मुझसे रब्ता करें। बाकी नेल टेल फ्लाइंग सब ओके, माशाल्लाह से हेल्दी एक्टिव पीस हैं, बाकी आप मौके पर चेक कर लेंगे। दोस्तों याद रहे जो रेट वीडियो में बताए जा रहे हैं ये फाइनल रेट है, इसमें मज़ीद तोड़ फोड़ नहीं होगी, क्योंकि ये ईद ऑफ़र है इसलिए ये ऑफ़र ईद के तीसरे दिन तक रहेगी। ईद के तीसरे दिन के बाद अगर कोई भाई परचेज़ करता है तो उसके लिए अलग रेट होंगे जो मार्केट में चल रहे होंगे। उसके अलावा दोस्तों किसी भाई को बजीज़ होगोरोमो के पट्ठे चाहिए तो वो भी मिल जाएंगे। 600 रुपये का एक पीस, 1200 रुपये का पेयर। एज होगी 4 माह।
नेल टेल फ्लाइंग सब ओके, बाकी आप मौके पर चेक कर लेंगे। दोस्तों मेरा सेल नंबर है 0301282215, लोकेशन घंटा घर मुल्तान। दोस्तों जो भाई मौके पर पहुंच सकता है वो मुझसे रब्ता करे, क्योंकि कैश एंड डिलीवरी कार्गो वाला काम मैं बिल्कुल नहीं करता। मैं फ़ेस टू फेस और हैंड टू हैंड काम करता हूं। जिस भाई ने फ़ेस टू फेस और हैंड टू हैंड डील करनी है वही भाई मुझसे रब्ता करे। उसके अलावा दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हर नेक्स्ट न्यू आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। दोस्तों आपके एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है, ताकि आगे भी आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बना सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट न्यू टॉपिक के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।